हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं लोहा अशक के बारे में। इसके क्या क्या फ़ायदे हैं, कैसे इसे उपयोग करना है, इन सब की जानकारी आज आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। लोहा अशक सिरप एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका उपयोग रक्त की अल्पता, एनीमिया, शारीरिक कमजोरी, हृदय के रोग, थकावट, त्वचा के रोग, जलोदर, दमा तथा लीवर की समस्याओं के लिए यूज किया जाता है। लोहा अशक बढ़े हुए स्प्लीन को बहुत अच्छा फ़ायदा देता है। लोहा अशक एक आयुर्वेदिक टॉनिक है जिसमें आयरन पर्याप्त मात्रा में होता है। इसमें 4 से 10% अल्कोहल होता है। लोहा अशक सिरप को किडबन विधि द्वारा तैयार किया जाता है। इसके सेवन से हीमोग्लोबिन की मात्रा बढ़ती है और पाचन शक्ति मजबूत होती है। अब देखते हैं लोहा अशक के फायदे। यह जठर अग्नि को प्रदीप्त करता है और पाचन शक्ति को सुधारता है। लोहा अशक के सेवन से वात और कफ नियंत्रित होते हैं। यह टॉनिक पेट के कीड़ों को नष्ट करता है। लोहा अशक एनीमिया में भी बहुत अच्छा फ़ायदा करता है। शरीर में किसी भी प्रकार की सूजन को कम करता है। इसके नियमित सेवन से स्प्लीन और लीवर को बहुत अच्छा फ़ायदा मिलता है। अब इसके डोज की बात करें तो इसका सेवन सुबह नाश्ते के बाद और शाम को खाने के बाद 15 से 20 ml तक करना चाहिए। इसमें पानी की मात्रा समान मिलाकर इसका सेवन करना चाहिए। अत्यधिक मात्रा में इसका सेवन करने से छाती में जलन, पेट में जलन, त्वचा में लाल रंग के दाने बनना, चकत्ते बढ़ना, ऐसी समस्याएं देखने को मिलती हैं। डायबिटीज़ वाले इसका सेवन डॉक्टर की सलाह पर ही करें क्योंकि इसमें गुड़ और शहद मिला होता है। इसके अन्य लाभ देखें तो इसमें अग्नि प्रदीप्त करने के लिए त्रिकटु, अजवाइन, नागरमोथा, चित्रकमूल मिलाया जाता है। पेट को साफ करने के लिए नागरमोथा, त्रिफला और वायुविडंग होता है। इन सब के साथ लोहा अशक का संयोग होने पर इन सभी के गुणों में अति वृद्धि होती है।